आइए गाइस, उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। आज आपके लिए हम न्यू वीडियो लेकर हाज़िर हुए हैं। हम दिखाएंगे पावर प्लग के कैसे कनेक्शन होते हैं और आपको करके दिखाते हैं कैसे करना है आपने। आइए स्टार्ट करते हैं, समझाएंगे आपको, कोई मुश्किल काम नहीं है। अक्सर बोर्ड में ऐसे वायर निकाली होती है, इस तरीके से वायर निकाली होती है। आपने यहाँ पे बोर्ड लगाना है, लाइट पावर प्लग लगाना है, फ्रिज के लिए लगाना है, पंप के लिए लगाना है। आपने करना है क्या है, आपने 2 तारें लेनी है ऐसे। ये हमारा लाइट प्लग पंप के लिए भी इस्तेमाल हो सकता है, फ्रिज के लिए भी इस्तेमाल हो सकता है। इसके कनेक्शन बताएंगे हम आपको, इसके कनेक्शन कैसे करने हैं। इसके कनेक्शन करने हैं, आपने जो काली तार है वो न्यूट्रल पे लगाएंगे, न्यूट्रल पे, हमारी न्यूट्रल। यहाँ पे आपने शुरू कर देना है अच्छे तरीके से, और फेस लाल एल पे लगा देना है आपने। सेंटर वाले पे नहीं लगाना आपने, इसको छोड़ देना है। आपने एल वाले पे लाल कलर की तार लगानी है। ये हमारा पावर प्लग के कनेक्शन, ये देखिए। सेंटर वाले को छोड़ देना है, काली तार एन वाले पे आपने शुरू कर देनी है। लाल वाली जो तार है वो अपने एल वाली पे शुरू कर देनी है। ये हमारी आज की वीडियो, ये हमारी आज की वीडियो है। आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और कमेंट्स में बताइए कैसी लगी वीडियो आपको, और शेयर कीजिए ताकि हमारे आने वाली वीडियो का आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच सके। ओके, अल्लाह हाफिज़। उम्मीद करता हूँ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और फॉलो भी करेंगे, शेयर भी करेंगे।